Very good morning, all the members of ICI, particularly from northern region. So this video I am making on election code of conduct, particularly for the guidance of first timer contestants. Because those who have contested earlier also, they know all the rules and regulations, but those who are contesting for the first time, they sometimes find it difficult to comprehend the intricacies of the election code of conduct. So I'll take you through this code of conduct, which has been issued by ICI and which is effective from 3rd of September. So let me share my screen. So we'll read clause by clause what is there in this code of conduct. So let me share my screen. Just a minute. So I hope my screen is visible to you now. Just a minute. Let me stop it once and then again start it. Election code of conduct. Okay. Yes. So first things first. What is the date of issue of the notification? Date of the issue of notification is 3rd of September. And it will remain in force till the counting of votes is complete and election results are notified in the Gazette of India. So let us see the clause by clause, what is there in this code of conduct. First thing, point number A says that any infrastructure, forum, including programs by whatever name called resources, human or otherwise, machinery, facilities or communication medium, electronic or otherwise, of the institute, its regional council, branches, chapters and representatives, offices outside India, CP chapters, CP and MII, members in industry, study circles and CP study groups, shall not be used in any manner whatsoever by any contesting candidate and or their representatives. So they say basically, so let us understand it by way of an example. Suppose you are a organizer of a study circle. So you cannot use any infrastructure of that particular study circle or branch or chapter or regional council. What is the meaning? The meaning is that suppose somebody is a convener of an X study circle. So then that X study circle cannot be used for conversing in any form. And you cannot use any of the infrastructure also. So suppose you are a chairman of the branch, so you cannot use that branch or those branch premises or those infrastructure for propagating your candidature. ठीक है? बहुत सारे लोग क्या करते हैं? बहुत सारे लोग इस तरह से करते हैं, मान लीजिए डायरी है, एक स्टडी सर्कल है, स्टडी सर्कल ने मान लीजिए डायरी छुपवा रखी है, तो वो डायरी आप बांट नहीं सकते स्टडी सर्कल का अगर नाम लिखा है उसके ऊपर। छोटी छोटी बातें हैं, ब्रांचेस है, ब्रांच के नाम से कोई लिटरेचर है तो वो आप कैंडिडेट नहीं दे सकता उस चीज को अपने पर्सनल एंड्स के लिए। मतलब ये है अगर हम साधारण भाषा में समझना चाहें। सेकंड पॉइंट क्या है? सेकंड पॉइंट बोलता है कि पास्ट कन्वीनर्स या डिप्टी कन्वीनर्स, भाई कई बार क्या होता, पहला तो डायरेक्ट हो गया, सेकंड पॉइंट में क्या है, कोई भी कैंडिडेट या उसका रिप्रेजेंटेटिव किसी भी ऑफिस बियरर की सर्विसेज को यूटिलाइज नहीं कर सकता। मान लीजिए कन्वीनर इलेक्शन लड़ रहा, तो पास्ट कन्वीनर या पास्ट डिप्टी कन्वीनर, ठीक है, या चेयरमैन या डिप्टी चेयरमैन, तो उनकी सर्विसेज को आप कन्वेंसिंग के लिए यूटिलाइज नहीं कर सकते। मतलब क्या है? मतलब यह है कि मान लीजिए एक पर्टिकुलर स्टडी सर्कल का कोई कैंडिडेट इलेक्शन लड़ रहा है, तो दूसरा उसके लिए कन्वेंसिंग करते टाइम ये नहीं लिख सकता नीचे पास्ट कन्वीनर, ठीक है, या डिप्टी कन्वीनर। इस तरह से अपने पर्सनल नाम से कन्वेंसिंग कर सकते हैं, इंडिविजुअल कैपेसिटी में कर सकते हैं, लेकिन एसोसिएशन नहीं दिखा सकते भाई मैं कन्वीनर रहा हूं, मैं डिप्टी कन्वीनर रहा हूं, मैं चेयरमैन रहा हूं, मैं डिप्टी चेयरमैन रहा हूं, इस तरह से, ठीक है। ना तो खुद कर सकते ए पॉइंट में और बी पॉइंट में, ना तो कैंडिडेट ना ही उसके रिप्रेजेंटेटिव, ठीक है, किसी भी
सर्विसेज को यूटिलाइज कर सकते हैं, किसी ऑफिस बेरर या मेंबर ऑफ सेंट्रल काउंसिल, रीजनल काउंसिल, ब्रांचेस, चैप्टर्स एक्सेट्रा। पॉइंट नंबर सी क्या है? पॉइंट नंबर सी ये है कि आप किसी प्रोग्राम में जा सकते हैं, ठीक है, लेकिन उस प्रोग्राम को अपनी पब्लिसिटी के लिए यूज नहीं कर सकते। पब्लिसिटी के लिए यूज करना का क्या मतलब है? पब्लिसिटी के लिए यूज करने का मतलब ये कि आप स्टेज पर तो नहीं बैठे हैं, नीचे बैठे हैं, लेकिन नीचे बैठ करके भी आप अटेंशन ड्रा कर रहे हैं, ठीक है। आप उस प्रोग्राम में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, लेकिन आप जो है उसको अपनी पब्लिसिटी के लिए यूज नहीं कर सकते, है। और ये प्रोग्राम कहीं के भी हो, चाहे ब्रांच का हो, काउंसिल का हो, रीजनल काउंसिल का हो, कमेटीज का हो, ठीक है। ये सब। डी पॉइंट क्या बोलता है? डी पॉइंट बोलता है कि अगर इनविटेशन मिला है कोई आपको, ठीक है, आप कैंडिडेट हैं, आपको मान लो गवर्नमेंट से, सेंट्रल गवर्नमेंट से, स्टेट गवर्नमेंट से, इंस्टीट्यूट ऑफ कॉस्ट अकाउंटेंट से, इंस्टीट्यूट ऑफ कंपनी सेक्रेटरी, या कोई रोटरी क्लब, फिक्की, एसोचैम, इनसे कोई इन्विटेशन मिल गया, ठीक है, या कोई एनजीओ से मिल गया कि भाई आप हमारे इवेंट में पार्टिसिपेट कीजिए, ठीक है, तो पार्टिसिपेट आप कर सकते हैं, लेकिन उसको अपनी पब्लिसिटी या इलेक्शन रिंग कन्वेंसिंग वगैरह के लिए यूज नहीं कर सकते। अगला पॉइंट क्या है? पॉइंट नंबर ई, द अबाउ रिस्ट्रिक्शन शैल बी एप्लीकेबल नॉट ओनली फॉर एनी इवेंट और प्रोग्राम ऑर्गेनाइज्ड बाय द इंस्टीट्यूट और एनी ऑफ इट्स ऑर्गेन्स हेल्ड विद इन ए कैंडिडेट्स ओन कॉन्स्टिट्यूएंसी बट इवन आउटसाइड हिज और हर रीजनल कॉन्स्टिट्यूएंसी। मतलब आप ऐसा नहीं कह सकते कि मैं तो जी नॉर्दर्न रीजन से इलेक्शन लड़ रहा हूं और मेरे को तो सदर्न रीजन वालों ने बुला रखा है, तो वो भी आप नहीं कर सकते, ठीक है। पॉइंट नंबर एफ बोलता है कि जहां से बूथ सेटअप है, अब देखिए ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, वो कहता है जो डिस्टेंस ऑफ 200 मीटर फ्रॉम द रूम, ये 200 मीटर का डिस्टेंस आपने कहां से लेना है? रूम से लेना है, ठीक है। जैसे मान लीजिए एक स्कूल है, अब स्कूल में बहुत सारे बूथ हैं, ठीक है, तो स्कूल की आउटसाइड वॉल से 200 मीटर नहीं है ये 200 मीटर कहां से है? पोलिंग बूथ से। ये जीरो टॉलरेंस है फॉर द पर्पज ऑफ सेड इलेक्शंस, ठीक है, तो यहां पर कोई भी एक्टिविटी आप नहीं कर सकते। नेक्स्ट पॉइंट क्या है? हमारा पॉइंट है जी। जी में क्या कहता है? कोई भी आप स्टॉल नहीं लगा सकते, कोई चेयर्स नहीं रख सकते, टेबल, स्टैंड या शमियाना या पंडाल बाय व्हाट एवर नेम कॉल्ड डिस्प्ले ऑन व्हीकल्स ऑन पोलिंग डेज, ठीक है। जैसे पहले बहुत सारे लोग स्टॉल वगैरह लगाते थे या चेयर्स टेबल्स लगा लेते हैं, तो उसके ऊपर कंप्लीट बैन है। एच पॉइंट है, कंप्लीट बैन ऑन डिस्प्ले ऑफ बैनर्स, डिस्ट्रीब्यूशन, सप्लाई ऑफ एनी गिफ्ट्स, पैम्फलेट्स, लेटर्स, सर्कुलर्स, ठीक है। आप कोई भी पब्लिसिटी मटेरियल नहीं बांट सकते, जैसे मान लो बहुत सारे लोग क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉनिक डायरी बांटते हैं या इस तरह से कोई गिफ्ट्स वगैरह बांटते हैं, तो उसके ऊपर कंप्लीट बैन है, ठीक है, चाहे फिजिकल फॉर्म में हो, चाहे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक या इलेक्ट्रॉनिक स्टोरेज डिवाइस, ठीक है। अगला पॉइंट क्या कहता है? आई पॉइंट कहता है कि देयर शैल बी कंप्लीट बैन ऑन वेयरिंग और डिस्प्लेइंग द प्लेकार्ड्स, बैजेस, टी शर्ट्स, कैप्स और एनी अदर डिस्प्ले मटेरियल इंडिकेटिंग द नेम और फोटोग्राफ और सीरियल नंबर, बैलेट नंबर ऑफ द कैंडिडेट, ठीक है। आप कोई भी ऐसी कैप नहीं लगा सकते, डिस्प्ले नहीं कर सकते, कोई प्लेकार्ड, बैजेस, टी शर्ट, ठीक है, या कोई भी डिस्प्ले मटेरियल जिस पे नाम लिखा हो या फोटोग्राफ लिखा हो या सीरियल नंबर या बैलेट नंबर लिखा हो कैंडिडेट का, ठीक है। अगला पॉइंट कहता है, ड्यूरिंग द पोलिंग डेज देयर शैल बी कंप्लीट बैन ऑन डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ कार्ड्स, पैम्फलेट्स बाय द कैंडिडेट्स और देयर रिप्रेजेंटेटिव सपोर्टर्स। जो पोलिंग डेज हैं, कुछ इसमें देखिए कुछ रिस्ट्रिक्शंस हैं, बिफोर द कमेंसमेंट ऑफ फर्स्ट डे ऑफ पोलिंग एंड ड्यूरिंग द पोलिंग डेज, कुछ है पोलिंग डेज के लिए, ठीक है। तो जे पॉइंट जो है वो कहता है कि पोलिंग डेज पे आप क्या करोगे, कंप्लीट बैन रहेगा ऑन डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ कार्ड्स, पैम्फलेट्स बाय द कैंडिडेट्स और देयर रिप्रेजेंटेटिव्स और सपोर्टर्स। चाय, कॉफी, स्नैक्स और लंच वगैरह भी आप वॉलंटियर्स को या सपोर्टर्स को या जो रिप्रेजेंटेटिव्स ऑफ कैंडिडेट्स हैं उनको सर नहीं कर सकते। अब इसमें थोड़ा सा प्रैक्टिकल प्रॉब्लम ये आती है कि आप सुबह सुबह वहां 7 बजे पहुंच जाते हैं, 8 बजे पहुंच जाते हैं और रात तक वहां रहते हैं, तो 10, 11, 12 घंटे में अगर आप चाय पानी भी अगर आपको नहीं मिलेगा तो थोड़ा दिक्कत आ सकती है। लेकिन इसमें ये कहता है कि चाय पानी, चाय, कॉफी, स्नैक्स या लंच बोल्ड वॉलंटियर, सपोर्टर्स और रिप्रेजेंटेटिव्स को इट शैल बी प्रोहिबिटेड टोटली, ठीक है।
एंड देर शैल बी कंप्लीट बैन ऑन असेंबली और गैदरिंग ऑफ कैंडिडेट्स सपोर्टर्स और रिप्रेजेंटेटिव्स ड्यूरिंग द पोलिंग डेज। मतलब कंप्लीट बैन रहेगा ऑन असेंबली गैदरिंग ऑफ कैंडिडेट्स। अब ये कंप्लीट बैन कहां तक रहेगा, कितने दूर तक रहेगा? देखिए, जीरो टॉलरेंस जोन में तो कोई कंप्लीट गैदरिंग हो नहीं सकती, लेकिन अगर कोई रोड पर खड़ा है तो उसके लिए क्या है, वो थोड़ा सा एक टेक्निकल इश्यू इसमें आ सकता है। नेक्स्ट पॉइंट हमारा कहता है, के पॉइंट, देयर शैल बी कंप्लीट बैन ऑन इंटिमिडेशन। मतलब आप किसी को धमका नहीं सकते या किसी का वोट गलती से आप बन के नहीं डाल सकते, ठीक है, या कन्वेसिंग भी नहीं कर सकते, ट्रांसपोर्ट भी नहीं प्रोवाइड कर सकते वोटर्स को, ठीक है। पॉइंट एल बोलता है कि पीसफुल और ऑर्डरली पोलिंग होनी चाहिए और कंप्लीट फ्रीडम होनी चाहिए, ठीक है, किसी को भी कोई अनाउंस या ऑब्स्ट्रक्शन नहीं होनी चाहिए। इसमें मैं ये पॉइंट कहना चाहूंगा कि बहुत सारे हमारे लेडी मेंबर्स है कि वहां पर इतनी धक्का मुक्की होती है जब वोट डालने जाते हैं, तो ये थोड़ा सा हमें सारे मेंबर्स को ध्यान में रखना है कि लेडी मेंबर्स को कम से कम कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए। एम बोलता है, और क्योंकि वो इतने क्लोज खड़े हो जाते हैं ना, दोनों तरफ खड़े हो जाते हैं लोग, और बीच में से वोटर को निकलना पड़ता है, तो वोटर के निकलना ऐसा ही जैसे चक्रव्यूह में से निकलना है, वो बहुत थोड़ा सा उनको हमें स्पेस देना चाहिए। पॉइंट एम बोलता है, ऑर्गेनाइजेशन ऑफ पार्टीज, पार्टीज वगैरह आप नहीं कर सकते, कोई म्यूजिकल इवेंट नहीं कर सकते, कई लोग भजन संध्या वगैरह कर लेते हैं, ठीक है ना, रिलीजियस या स्पिरिचुअल इवेंट्स भी नहीं कर सकते। विद द डायरेक्ट एंड और इनडायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट ऑफ अ कैंडिडेट, मेंबर, नॉन मेंबर, एनजीओ, एलएनपी, ठीक है। बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि धर्म गुरु या फिर ये जो भजन संध्या वगैरह, म्यूजिकल इवेंट्स वगैरह, म्यूजिकल नाइट्स वगैरह कर देते हैं, तो ये सब भी बैन है, ये सब आप नहीं कर सकते, ठीक है। एंड पॉइंट है, ओनली एक्सेप्शन टू प्रोहिबिशन। इसमें एक्सेप्शन क्या है, ये इंपॉर्टेंट है। एक्सेप्शन ये है कि 100 लोगों की आप गैदरिंग कर सकते हो। 100 लोगों की गैदरिंग कहाँ कर सकते हो आप, या तो अपने ऑफिस में, कैंडिडेट का जो ऑफिस है या उसका रेजिडेंस है, या जो भी कोई प्लेस कन्वीनियंट है, ठीक है, वो कर सकता है। और उसमें क्या सर्व कर सकते हो आप, टी, कॉफी, सॉफ्ट और एरिएटेड ड्रिंक्स और स्नैक्स, ठीक है। मतलब लंच डिनर नहीं कर सकते, ये आप टी, कॉफी, सॉफ्ट और एरिएटेड ड्रिंक्स या स्नैक्स आप सर्व कर सकते, ठीक है। लेकिन वो ये कहता है कि अगर कोई ऑर्गेनाइजेशन ऐसी है जिसमें 100 से ज्यादा मेंबर है, ठीक है, तो वो फिर इस पर ये रिस्ट्रिक्शन अप्लाई नहीं होगी। एक मान लीजिए सीए फर्म है, कोई सीए फर्म है उसमें 150 मेंबर है, ठीक है, तो फिर उस पर ये रिस्ट्रिक्शन अप्लाई नहीं होगी। और जो इसमें जो आएंगे लोग, वो यही रहेंगे जो सेम ऑर्गेनाइजेशन में एम्प्लॉयड है, इसलिए, ठीक है। दी ऑर्गेनाइजेशन इंक्लूडिंग द सिस्टर कंसर्न शुड बिलोंग टू द कैंडिडेट, ठीक है, क्या मतलब, वो कैंडिडेट की होनी चाहिए। कैंडिडेट मतलब मान लीजिए कि प्रोपराइटर है या पार्टनर है उसमें, उसके ठीक है। अगला पॉइंट आता है, ओनली वन मैनिफेस्टो और सर्कुलर और सपोर्ट सीकिंग अपील शैल बी इशूड बाई ए कैंडिडेट। सिर्फ एक मैनिफेस्टो या सर्कुलर या सपोर्ट सीकिंग अपील आप इशू कर सकते हो। और ये कब से अप्लीकेबल होगा, जो डेट ऑफ इशू ऑफ फाइनल लिस्ट ऑफ वैलिड नॉमिनेशंस आ जाएगी, ठीक है, फिर उसको आप रिपीट कर सकते हो। तो बहुत सारे लोग क्या करते हैं, इसके लिए एक लंबा सा सर्कुलर बना देते हैं और उसको पार्ट पार्ट्स में फिर जो है डिस्ट्रीब्यूट करते रहते हैं, ठीक है, चाहे उसको आप एसएमएस के थ्रू, सोशल मीडिया के थ्रू भेज सकते हो, लिखा इन पार्ट और इन फुल, ठीक है। और लेकिन इसमें आप रिलीजन, कास्ट, क्रीड, कम्युनिटी, पॉलिटिकल या स्पिरिचुअल लीडरशिप या कोई सेक्टरल बेसिस या लाइंस पे आप कन्वेसिंग नहीं कर सकते। अगला पॉइंट पी हमारा पॉइंट कहता है, ए कैंडिडेट कैन मेंटेन यूज ए वेबसाइट। देखिए, एक तो होती है आपकी फर्म की वेबसाइट, ठीक है, फर्म की वेबसाइट पर आप कोई कन्वेंसिंग नहीं कर सकते, जो आपकी प्रोफेशनल वेबसाइट है, ठीक है। आप एक दूसरी वेबसाइट बना सकते हैं, या सोशल मीडिया या नेटवर्किंग साइट, ट्विटर, फेसबुक, लिंक्डइन, व्हाट्सएप वगैरह पर आप इलेक्शनरिंग कर सकते हैं, ठीक है। और वो जो मैनिफेस्टो आपने इशू किया था, उसको आप होस्ट कर सकते हो वेबसाइट पर इन फुल और इन पार्ट, ठीक है। और लेकिन ये जो वेबसाइट में अपडेशन है, ये 24 आवर्स ऑफ कमेंसमेंट ऑफ फर्स्ट डे आप नहीं कर सकते, उससे पहले आप उसमें कर सकते, ठीक है, एंड ड्यूरिंग द पोलिंग डेज। लेकिन जो आपकी फर्म की वेबसाइट है या जो प्रोफेशनल कैपेसिटी में आपने वेबसाइट बना रखी है, दैट हैज नॉट टू बी यूज फॉर इलेक्शनरिंग, कन्वेंसिंग या प्रोपेगेटिंग। इसका मतलब आप दो वेबसाइट मेंटेन कर सकते हो, एक इलेक्शन पर्पज से और एक आपकी जो प्रोफेशनल वेबसाइट,
उसके बाद कहता है देयर शैल बी नो रिस्ट्रिक्शन ऑन यूज ऑफ वर्चुअल प्लेटफॉर्म फॉर मीटिंग द वोटर्स। ठीक है, आप वर्चुअली मीट कर सकते हो वोटर से, ठीक है, आप उनको वीडियो या मैसेजेस भी भेज सकते हो थ्रू व्हाट्सएप ग्रुप्स में भी और वन टू वन। ठीक है, आप मोबाइल ऐप भी डेवलप कर सकते हो फॉर इलेक्शनरी, लेकिन ये जो प्लेटफॉर्म्स हैं ये कोई लर्निंग प्रोग्राम्स या डिसेमिनेशन ऑफ नॉलेज के लिए नहीं हो सकते। ठीक है, इलेक्शंस के बारे में आप इंफॉर्मेशन दे सकते हो, जैसे मैं अब ये इंफॉर्मेशन दे रहा हूं, ठीक है, हालांकि मैं कैंडिडेट नहीं हूं लेकिन ये इंफॉर्मेशन मान लीजिए मैं दे रहा हूं, तो इस टाइप की इंफॉर्मेशन आप इलेक्शन से रिलेटेड दे सकते हो। जैसे बहुत सारे कैंडिडेट्स देते हैं कि भाई आपका पोलिंग बूथ यहां पर है इस तरह से, ठीक है ना, पोलिंग इस डे में इस स्टेट में इस दिन होगी, स्टेट में इस दिन होगी, इस तरह की चीजें आप उस पर दे सकते हो। उसके लिए कोई मोबाइल ऐप भी डेवलप कर सकते हो लेकिन उस पर कोई लर्निंग प्रोग्राम नहीं कर सकते, ठीक है। लेकिन ये जो वर्चुअल प्लेटफॉर्म्स है ये किसी ऑर्गेनाइजेशन या फर्म के नहीं होने चाहिए, ठीक है। ऑल अदर रिस्ट्रिक्शंस एप्लीकेबल फॉर फिजिकल मीटिंग्स विल अप्लाई फॉर वर्चुअल मीटिंग्स एक्सेप्ट द रिस्ट्रिक्शन ऑन द नंबर ऑफ पार्टिसिपेंट्स। ठीक है, अब इसमें क्या खासियत आ गई, लास्ट पॉइंट आप देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, वो ये कहता है कि जितनी भी रिस्ट्रिक्शंस है जो फिजिकल मीटिंग्स में है वो वर्चुअल में भी अप्लाई होंगी एक्सेप्ट द रिस्ट्रिक्शन ऑन द नंबर ऑफ पार्टिसिपेंट्स। इसका मतलब पार्टिसिपेंट्स आपके ज्यादा हो सकते हैं, पार्टिसिपेशन इसमें वर्चुअल में 100 होना जरूरी नहीं है, ज्यादा भी हो सकता है, ठीक है। क्यू पॉइंट क्या आता है, ये कहता है बल्क एसएमएस एंड और व्हाट्सएप एंड और ईमेल कैन बी सेंट थ्राइस। ठीक है, देखिए दो तरह से मैसेज भेजे जाते हैं, एक तो होते हैं वन टू वन और एक होते हैं बल्क एसएमएस। ठीक है, तो ये कहता है कि बल्क एसएमएस या व्हाट्सएप या ईमेल आप 3 बार भेज सकते हो, ठीक है, लेकिन अगर आपने वन टू वन एसएमएस भेजना है या व्हाट्सएप भेजना है या ईमेल भेजना है अपने ईमेल से तो आप भेज सकते हो, क्योंकि वन टू वन में वैसे ही रिस्ट्रिक्शन है, आप 100 से ज्यादा मैसेज एक दिन में भेजोगे तो आपका फोन नंबर वैसे ही ब्लॉक हो जाएगा, ठीक है ना। तो वन टू वन आप भेज सकते हो अपने मोबाइल से, ये भी लिखा है अपने मोबाइल या टेलीफोन डिवाइस, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट आता है आर पॉइंट। आर पॉइंट कहता है कि एनी न्यूज़लेटर जर्नल बाय एन ऑर्गन ऑफ द इंस्टीट्यूट पब्लिश्ड विद इफेक्ट फ्रॉम 3 सितंबर टिल द इलेक्शन रिजल्ट्स आर नोटिफाइड, कोई भी न्यूज लेटर जर्नल उसमें क्या रहेगा, उसमें आपका नाम नहीं रहेगा, ठीक है, जहां पर जो लिखा है कि चेयरमैन राइट्स, मान लीजिए चेयरमैन लिखा है और चेयरमैन ही इलेक्शन लड़ रहा है, ठीक है, या कोई दूसरा ऑफिस बेयरर है तो वो इलेक्शन लड़ रहा है, तो उसके बजाय हमें क्या लिखना होगा उसमें, कमेटी राइट्स या रीजनल काउंसिल राइट्स। ये मतलब जो इंस्टीट्यूट है या जो जर्नल है जो छाप रहे हैं, चाहे इंस्टीट्यूट है चाहे ब्रांचेस हैं चैप्टर्स हैं, ये उनके लिए ज्यादा एप्लीकेबल है, तो उसमें क्या रहेगा उसका डेजिग्नेशन ना लिख करके आप कमेटी राइट्स या रीजनल काउंसिल राइट्स या मैनेजिंग कमेटी राइट्स लिखना पड़ेगा, ठीक। एस पॉइंट कहता है कि नो कैंडिडेट शैल अटेंड एनी पब्लिक फंक्शन, मान लो आप कोई पब्लिक फंक्शन नहीं अटेंड कर सकते टू रिसीव एनी अवार्ड और होल्ड प्रेस कॉन्फ्रेंसेस, ठीक है, ड्यूरिंग द करेंसी ऑफ द इलेक्शन कोड ऑफ कंडक्ट। आप ना तो कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस कर सकते हैं ना ही कोई पब्लिक फंक्शन अटेंड कर सकते हैं टू रिसीव एनी अवार्ड, ठीक है। कंडक्ट ऑफ आर्टिकल्स इन न्यूज़पेपर्स प्रोफेशनल जर्नल्स मैगजीन्स विद, देखिए अगर आपने कोई आर्टिकल लिखना है न्यूज़पेपर में तो क्या लिख सकते हैं, आंसर इज यस। क्या अपना नाम दे सकते हैं, यस, लेकिन आप अपनी कॉन्टेक्ट डिटेल्स नहीं दे सकते कि ईमेल आईडी वेबसाइट एड्रेस या मोबाइल नंबर, ठीक है। और फिर यह है कि देर विल बी नो मेंशन अबाउट हिज और हर बीइंग ए कैंडिडेट, आप ये भी नहीं लिख सकते कि मैं कैंडिडेट हूं, तो आप आर्टिकल्स लिख सकते हैं, आर्टिकल्स में नेचुरली आपका नाम भी आएगा लेकिन एक तो फोटोग्राफ नहीं आएगी और आपकी पर्सनल कॉन्टैक्ट डिटेल्स नहीं आएंगी, आपका वेबसाइट का एड्रेस ईमेल एड्रेस मोबाइल नंबर, और ना ही आप ये लिख सकते कि भाई मैं रीजनल काउंसिल या सेंट्रल काउंसिल का कैंडिडेट हूं, ठीक है, लेकिन आप आर्टिकल्स लिख सकते हैं न्यूज़पेपर्स या प्रोफेशनल जर्नल्स में, उसमें कोई बार नहीं है। पॉइंट नंबर टी, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। पॉइंट नंबर यू कहता है कि इट शैल बी द ड्यूटी ऑफ ए कैंडिडेट टू ब्रिंग टू द नोटिस ऑफ, कई बहुत सारे लोग बोलते हैं जी मैंने तो ये किया नहीं, मेरी नॉलेज के बिना दूसरे ने कर दिया, तो ये कैंडिडेट की ड्यूटी लगाई है कि भैया आप रिटर्निंग अफसर को बताओ कि ये वायोलेशन कर रहा है विदाउट माई नॉलेज या ऑथराइजेशन, ठीक है। अगर कोई भी आदमी इलेक्शनियरिंग का वर्क कर रहा है उस कैंडिडेट के बिहाफ पर विदाउट हिज और हर नॉलेज और ऑथराइजेशन, तो इसकी ड्यूटी है कैंडिडेट की ये रिटर्निंग ऑफिसर को बताए, ठीक है। सेकंड पॉइंट कहता है
ये जो है जो सेड इलेक्शन कोड है इन टर्म्स ऑफ इट इज डीम्ड टू बी ए गाइडलाइन ऑफ द काउंसिल, ठीक है। तो ये गाइडलाइन ऑफ काउंसिल है और गाइडलाइन ऑफ काउंसिल अगर वायलेट करते हो तो प्रोफेशनल मिसकंडक्ट का केस बनता है, ठीक है। उसके बाद में कहता है कि रूल 42 जो है वो कुछ और रिस्ट्रिक्शंस भी लगाता है, ठीक है। और अगर आप रूल 42 को वायलेट करते हो तो आपके अगेंस्ट में डिसिप्लिनरी एक्शन हो सकता है। तो पॉइंट नंबर 4 ये बताता है कि भाई देखो ये जितने भी इलेक्शन कोड ऑफ कंडक्ट है इसको आपको वायलेट नहीं करना है, और अगर आप वायलेट करोगे तो आपके अगेंस्ट में डिसिप्लिनरी एक्शन हो जाएगा। फिर रूल 42 है, रूल 42 भी ब्रीफली ऐसे ही कुछ बातें करता है, मेन मेन बातें पहले से ही कवर्ड है, रूल 42 का जिस्ट मेन में ही कवर कर लिया गया है, लेकिन रूल 42 को भी रिप्रोड्यूस कर दिया गया है। इसमें ही कहते हैं कि सिर्फ एक मैनिफेस्टो या सर्कुलर आप इशू कर सकते हो, ठीक है। कब से वैलिड रहेगा? फ्रॉम द डेट ऑफ इश्यू ऑफ फाइनल लिस्ट ऑफ नॉमिनेशंस, ठीक है। उसके बाद में जो भी मैनिफेस्टो या सर्कुलर आप इशू करते हो, पहली बात तो दूसरे कैंडिडेट के बारे में कुछ बात नहीं करनी आपने, कोई रेफरेंस नहीं देना चाहे डायरेक्टली या इनडायरेक्टली, भाई आप अपनी बात करो दूसरे की बात क्यों करते हो, ठीक है। और जो मैनिफेस्टो आप देते हो, देखिए इसमें क्या होता है कि आपका एक रूल 9 है, रूल 9 में इंस्टीट्यूट भी एक बुकलेट छापता है, उस बुकलेट में वो बताता है भाई जैसे आपकी ब्रांच में अगर चेयरमैन रहे वाइस चेयरमैन रहे ये, लेकिन उसमें क्या रिस्ट्रिक्शन रहती है कि अगर आप मान लो स्टडी सर्कल के कोई कन्वीनर डिप्टी कन्वीनर रहे तो वो उसमें शायद वो अलाउ नहीं करते। तो अगर आप अपनी इंफॉर्मेशन कुछ ऐसी इंफॉर्मेशन देते हैं तो उसमें वो एडिशनल इंफॉर्मेशन डाल सकते, ठीक है। लेकिन डिफरेंस नहीं होना चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए आपने वहां लिखा है चेयरमैन और यहाँ लिखा है डिप्टी चेयरमैन, इस तरह से, ठीक है। तो जो आपका मैनिफेस्टो या सर्कुलर है उसमें एडिशनल इंफॉर्मेशन जा सकती है, क्योंकि इंस्टीट्यूट वाले बुकलेट में अगर आप भर भी देंगे फॉर्म में तो वो पूरी इंफॉर्मेशन उसमें नहीं छापते हैं, वो ये नहीं छापेंगे भाई रेफरेंस टू स्टडी सर्कल या स्टडी ग्रुप वगैरह, तो वो चीजें अगर आप एसोसिएटेड है किसी स्टडी सर्कल से किसी ग्रुप से तो वो चीजें आप एडिशनल इंफॉर्मेशन में डाल सकते हैं, ठीक है। मान लीजिए आप मेंबर हैं एसोचैम के या फिकी के या पीएचडी चैम्बर ऑफ कॉमर्स इंडस्ट्री के, तो वो चीजें आप उसमें एडिशनल इंफॉर्मेशन में दे सकते हैं, ठीक है। लेकिन आप जो मैनिफेस्टो है उसमें कोई अपील नहीं कर सकते, कोई कास्ट कम्युनल रिलीजियस या रीजनल या सेक्टर लाइंस पर, सिर्फ आप मेंबर्स को ही बांट सकते हैं ये जो मैनिफेस्टो या सर्कुलर है, ऐसा नहीं कि आप पूरे इंडिया में भेज दें, जो आपके मेंबर है जैसे अगर आप नॉर्दर्न रीजन से इलेक्शन लड़ रहे हैं तो नॉर्दर्न रीजन वालों को ही भेज सकते हैं सर, ठीक है। सर्टिफाइड कॉपी आपको विद इन 15 डेज ऑफ इशू भेजनी है, ठीक है, रिटर्निंग ऑफिसर को बाई स्पीड पोस्ट या रजिस्टर्ड पोस्ट, और इसका प्रूफ आप जरूर रख लें। और आप एक से ज्यादा मैनिफेस्टो या सर्कुलर इशू नहीं कर सकते, उसको रिपीट कर सकते हैं विदाउट चेंजिंग इट्स कंटेंट्स, ठीक है। उसके बाद में आपको क्या क्या चीजें नहीं करनी है वो भी देख लेते हैं। पहला, किसी को आप ब्राइबरी या गिफ्ट ऑफर या नहीं दे सकते कि भाई आप इलेक्शन में खड़े हो या ना हो, या आप अपना कैंडिडेचर विड्रॉ कर लो, या फिर यह है कि वोट करो या ना करो, ठीक है। तो इसके बेसिस पर आप कोई भी ब्राइबरी गिफ्ट या प्रॉमिस नहीं दे सकते, ठीक है। सिर्फ पैसा ही नहीं बल्कि यह है कि मतलब पार्टीज वगैरह करना या कोई एंटरटेनमेंट करना या कोई इस तरह से ये सारी चीजें भी आप नहीं कर सकते, अनड्यू इन्फ्लुएंस नहीं कर सकते, डायरेक्ट या इनडायरेक्ट इंटरफेरेंस नहीं कर सकते आप, ठीक है। कि भाई जो वोट डालना उसका अधिकार है, अब वोट डालने में आप अनड्यू इन्फ्लुएंस नहीं कर सकते। थर्ड पॉइंट कहता है पब्लिकेशन बाय ए कैंडिडेट और बाय एनी अदर पर्सन विद इज कनाइवेंस ऑफ एनी स्टेटमेंट ऑफ फैक्ट विच इज फॉल्स एंड विच ही आइदर बिलीव्स टू बी फॉल्स और डज नॉट बिलीव टू बी ट्रू, ठीक है। आप किसी दूसरे कैंडिडेट के बारे में, उसके कैरेक्टर के बारे में, उसके कंडक्ट के बारे में, ठीक है, या रिलेशन के बारे में, या विड्रॉल ऑफ एनी कैंडिडेट बीइंग ए स्टेटमेंट रीजनेबली कैलकुलेटेड टू प्रेजुडिस द प्रोस्पेक्ट्स ऑफ दैट कैंडिडेट सिलेक्शन, ठीक है। तो आप ऐसा कोई भी पब्लिकेशन नहीं कर सकते, ठीक है भाई। उसके कैरेक्टर से आपको क्या लेना देना है, आप अपने कैरेक्टर की बात करो, तो किसी कैंडिडेट दूसरे कैंडिडेट के पर्सनल कैरेक्टर या उसके कंडक्ट के बारे में आप, या उसने विड्रॉ कर लिया या नहीं किया, ये सब बातें आप नहीं कर सकते, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट कहता है
obtaining or procuring or abetting or attempting to obtain or procure by a candidate or by any other person with his connivance any assistance for the furtherance of the prospects of the candidate's election from any person serving under the government of India. ये important point है कि कोई भी आदमी, मान लो government of India का कोई बंदा है, ठीक है, या government of state है, तो आप उसको ये वोट देने के लिए तो कह सकते हो, लेकिन आप उसकी असिस्टेंस नहीं ले सकते, ठीक है? बेसिकली क्या है कि मान लीजिए आप किसी गवर्नर के पास पहुंच गए, आपने गवर्नर से वोट अपील करा दी, वो नहीं कर सकते, ठीक है? ये मतलब हायरिंग और प्रोक्योरिंग वेदर ऑन पेमेंट और अदरवाइज ऑफ ए व्हीकल बाई ए कैंडिडेट बाई एनी अदर पर्सन विद हिज कन्वेंस फॉर द कन्वीनियंस ऑफ वोटर्स, ठीक है? वोटर्स की कन्वीनियंस के लिए आप कोई भी व्हीकल वगैरह अरेंज नहीं कर सकते या डिसऑर्डरली बिहेवियर नहीं कर सकते विद इन द टॉलरेंस जोन, जो जीरो टॉलरेंस जोन आपका 200 मीटर्स है, ठीक है, फ्रॉम द पोलिंग बूथ एंड और द वेन्यू फॉर काउंटिंग ऑफ वोट्स, ठीक है? एक्सप्लेनेशन, कन्वेसिंग फॉर वोट्स, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ विजिटिंग कार्ड्स, हैंड आउट्स एटसेट्रा शैल बी ट्रीटेड एज डिसऑर्डरली बिहेवियर या मिसबिहेवियर, ठीक है? आप कोई साइन बोर्ड नहीं लगा सकते, कोई नोटिस नहीं लगा सकते, ठीक है? एट एनी टाइम एंड एनीवेयर ड्यूरिंग द इलेक्शन पीरियड इंक्लूडिंग ऑन द डेट और डेट्स ऑफ पोलिंग विद इन डिस्टेंस ऑफ 200 मीटर्स फ्रॉम द पोलिंग बूथ, तो पोलिंग बूथ के 200 मीटर के अंदर आप ये भी नहीं लगा सकते। नॉन कंप्लायंस विद एनी ऑफ द डायरेक्टिव्स इन एनी मैटर रिलेटिंग टू इलेक्शंस, ठीक है? तो जो भी डायरेक्शंस दी गई उसको आप वायोलेशन नहीं कर सकते। आप पॉलिटिकल पार्टी या पॉलिटिकल लाइंस पर इलेक्शन नहीं लड़ सकते, ठीक है? या जो भी ऊपर कहा गया है, ठीक है, विच इज डन बाई ए मेंबर हु इज नॉट ए कैंडिडेट बट इज एक्टिंग विद द कंकरेंस और कनाइवेंस ऑफ अ कैंडिडेट, तो ये भी नहीं कर सकते, ठीक है? रिसीट बाई ए मेंबर और एन एग्रीमेंट बाई ए मेंबर टू रिसीव एनी ग्रेटिफिकेशन, ठीक है, एज एन इंड्यूसमेंट और रिवार्ड फॉर स्टैंडिंग, और आप किसी को ये नहीं कह सकते भाई आप इलेक्शन में खड़े हो या ना खड़े हो, या आप अपना कैंडिडेचर विड्रॉ कर लो, ठीक है, या वोट करो या ना करो, ठीक है, ये सब काम आप नहीं कर सकते, ठीक है, या दूसरे वोटर को इंड्यूस आप नहीं कर सकते, या फिर इंड्यूसिंग और अटेम्प्टिंग टू इंड्यूस एनी कैंडिडेट टू विड्रॉ हिज कैंडिडेचर, ठीक है, ये सब बातें आप नहीं कर सकते। अगर कोई भी कॉन्ट्रावेंशन होगा तो ये जो है कॉन्ट्रावेंशन ऑफ जो है कोड ऑफ कंडक्ट माना जाएगा, ठीक है? ऐसा ही ये कहा है कि रीजनल काउंसिल में भी ये जो रूल्स अप्लाई ऊपर दिए गए हैं ये रीजनल काउंसिल के लिए भी अप्लाई होंगे। तो ये था मेरा ब्रीफ वीडियो ऑन दिस कोड ऑफ कंडक्ट, पर्टिकुलरली ये यंग कैंडिडेट्स के लिए बनाया गया है, ठीक है, जो पहले से ही पुराना इलेक्शन लड़ते रहे हैं उनको इससे खास कुछ बेनिफिट होने वाला नहीं है। तो ये वीडियो मैंने प्राइवेट सर्कुलेशन के लिए बनाया है, लेकिन इसके अलावा भी आप अपने आप भी कोड ऑफ कंडक्ट पढ़ लें और कोड ऑफ कंडक्ट पढ़ करके और आप इलेक्शन लड़ें। थैंक यू ऑल, थैंक यू ऑल, थैंक यू एवरीवन हु वाज वाचिंग दिस वीडियो, और इस वीडियो पर आप अपने कमेंट्स मुझे मेरे पर्सनल मैसेज पर भेज सकते हैं।